इंडेक्स। आज हम पढ़ने वाले हैं वर्ड्स नेम विद स्पेलिंग। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है ओwl, OWL, ओwl। ओwl मतलब होता है उल्लू। सेकेंड पिजन, पिजन, PIGEON, पिजन। पिजन मतलब होता है कबूतर। थर्ड है पैरोट, PARROT, पैरोट। पैरोट मतलब होता है तोता। फोर्थ है छोटी सी नन्ही सी स्पैरो। स्पैरो मतलब होता है गौरैया, SPARROW। अगला है पिकॉक, PEACOCK, पिकॉक। पिकॉक मतलब होता है मोर। नेक्स्ट है ईगल, EAGLE, ईगल। ईगल मतलब होता है चील। नेक्स्ट है डक। डक मतलब होता है बदक, DUCK, डक। नेक्स्ट है क्रो, CROW, क्रो। क्रो मतलब होता है कौवा। नेक्स्ट है स्वान। स्वान मतलब होता है हंस, SWEN, स्वान। स्वान मतलब हंस। नेक्स्ट है हैन, HEN, हैन। हैन मतलब मुर्गा। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बाय बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, नमस्कार, धन्यवाद।